आज के नए और तीसरे ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। तो गाइस आज देखो बारिश भी बहुत हुई सुबह से और मैं सुबह से बहुत बोर हो रहा था और देख लो मेरा फेस देख लो कैसा हो रहा है। गाइस मेरा बहुत मूड ख़राब हो गया था घर पे पड़े पड़े। मैं सोच रहा क्या करूँ क्या ना करूँ, कहीं जाने को नहीं मिल रहा है। मैं को सुबह से मैं बारिश ही बारिश बारिश ही बारिश। फिर मैं घर के अंदर रोड में ना बारिश पड़ने के बाद बहुत अच्छा मौसम हो जाता है, ऐसा फील लाइक जैसे कि बर्फ़ पड़ी होगी। तो गाइस मैं ऐसी आज इसी के ऊपर ब्लॉग बनाने वाला हूँ कि मैं ऐसी जगह जा रहा हूँ ऊपर कि बारिश पड़ने के बाद ना बहुत अच्छा मौसम हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा। सपोज़ जैसे कि आपको ऐसा लगेगा भयंकर मैं कहाँ आ गया यहाँ पर। आपको आज मैं यहाँ पर बारिश होने के बाद यहाँ पर कैसा मौसम होता है, तो आप लोग भी उस वीडियो को एंजॉय करिएगा कि आपको कैसा लगी। ये ज़रूर बताना कि एरिया कैसा लगा आपको। तो गाइज़ हम लोग अब निकलते हैं यहाँ से, फिर आगे का व्लॉग मैं आपको वहीं दिखाऊंगा। और यहाँ देखो मौसम कैसा हो रहा है ऊपर का, कितना कूल एकदम, बहुत मस्त, बहुत बढ़िया होने वाला है व्लॉग मुझे लग रहा। और देखो ऊपर पेड़ कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही अच्छा, कितना अच्छा लग रहा है। तो गाइज़ हम लोग नीचे जाता हूँ, फिर मैं आपको आगे का व्लॉग वहीं पर ही दिखाता हूँ कि गाइस। A few moments later. फाइनली हम लोग इस रूट में आ चुके हैं जहाँ पर मैं आपको बहुत अच्छा व्यू दिखाऊंगा। और देखिए ऐसा कुछ है यहाँ पर, देखिए कितना प्यारा लग रहा है ना, कितनी शांति, वाह। यहाँ पर मुझे गाइस मेरे को एक ही चीज़ अच्छी लगती है, यहाँ पर ना एक तरीके से फ्रीडम बहुत है यहाँ पर। इट मीन्स लाइक कहने का मतलब ये है जैसे कि यहाँ पर आप लोग शाम को यहाँ पर टाइमिंग के आप लोग वॉक करने के लिए जा सकते हो, आराम से घूम सकते हो आप लोग यहाँ पर, अच्छे से मज़े से घूम सकते हो। सुबह बस लॉकडाउन रहता है, शाम को थोड़ा बहुत घूम सकते हो आप लोग यहाँ पर। ये देखो यहाँ का देखो कितना प्यारा, देखो कितने प्यारे फूल, वो देखो सामने पीछे देखो, वो देखो सामने कितने प्यारे फूल लग रहे हैं। एंड देन मैं आपको और अच्छे दिखाता हूँ, देखो यहाँ का जंगल, वाह कितना अच्छा लग रहा। ये देखो कितने प्यारे फ्लावर्स, वाह। ये देखो ये क्या है भाई, वैसे पता नहीं, ये वाला पेड़ कुछ कहते हैं यार, इसका नाम है, नाम याद नहीं आ रहा इस पेड़ का। तो गाइस अब हम आगे आगे चल रहे हैं, आपको आगे आगे दिखाते हैं। तो गाइस यहाँ देखिए, यहाँ पर कुछ घर है, यहाँ घर देख सकते हैं आप, घर बने हुए, काफ़ी अच्छा घर बना हुआ है। ये मेरे को बहुत अच्छा लगता है ये वाला घर। जब भी मैं इस रोड से भागता हूँ तो सबसे ज़्यादा मैं ये घर बहुत देखता हूँ। तो गाइस जिसका भी ये घर होगा ना वो बहुत कुछ। चलो आगे का आपको व्लॉग दिखाते गाइस। देखो मैंने मास्क उतार लिया क्योंकि मेरे को वीडियो बनाते हुए बहुत दिक्कत हो रही थी। तो अब यहाँ के ना व्यू देख सकते हैं, अभी तो स्टार्टिंग ही करा है जस्ट। आप व्यू देखो कितना प्यारा है यहाँ पर, कितना अच्छा लग रहा है व्यू। तो गाइस मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया, ऐसे यहाँ से चलते चलते बना। जब मैं छोटा था मैं पहले यहीं रहता था छोटे में, भैया को भी याद है। तो हम लोगों ने बहुत इन्जॉय करा जब इस रूट से जाते थे। पहले रोड देखो ऐसी थी भी नहीं है इतनी अच्छी, बट अब देख लो कितना डेवलप हो गया यहाँ पर, कितना अच्छा। तो गाइस मैं आपको यही चीज़ बताऊँगा, जो मेमोरीज़ होती है हमें इसे याद रखनी चाहिए। इसी बेस पे मैंने कोई यहाँ पर वीडियो भी बनानी थी, क्योंकि मैंने सोचा था यार जब मैं राजपूत जा ही रहा हूँ तो मेरे को एक चीज़ के ऊपर वीडियो बनानी थी, क्योंकि जहाँ मैं पहले रहता था तो उसके बेस पे तो वीडियो मेरे को बनानी चाहिए बिल्कुल। तो गाइस आगे का व्यू देखो, अभी आपको बहुत अच्छे व्यूज़ मिलेंगे, बहुत अच्छे। ये तो जस्ट स्टार्ट। तो ये सांप बना दे, सांप ऐसे लहरा क्यों नहीं है, लहरा यही लहरा यही।
Yeah, boy. बहुत मजा आ रहा है मेरे को, बहुत ज़्यादा ही ऐसा फील हो रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है। अभी तो स्टार्ट ही करा है मैंने, तो आप बताओ कैसा लग रहा है यहाँ का व्यू। कोई आ रखा है, मुझे कमेंट पक्का करेंगे यहाँ पर कि हम लोग तो इसी जगह से जाते हैं, बट ये जगह मेरे को दिखानी थी क्योंकि यहाँ पर व्यू देखो कितना प्यारा आ रहा है, बहुत प्यारा। भैया कैसा लग रहा है आपको? मैं तो आता रहता हूँ इस जगह पे बट मैं काफ़ी टाइम बाद आ रहा हूँ यहाँ पर, आता रहता हूँ वैसे, गाड़ी में आता रहता हूँ भैया के साथ। वैसे तो मैंने कल भी परसों भी चक्कर मारा था, बट बारिश के बाद जो मौसम होता ना गाइस, एक बार आके देखो, फील करके देखो कैसा मौसम है, इतना मज़ा आ जाता है। ये भाई राइडिंग कर रहे हैं, चिंता मत करो गाइस, राइडिंग का भी आएगी वीडियो, एक वीडियो बनाऊँगा गाड़ी के ऊपर, बट अभी नहीं, हल्के हल्के बनाऊँगा। नज़र हटी दुर्घटना घटी, ध्यान से चलो भाइयों, रोड अच्छी तो इसका मतलब ये नहीं कि गाड़ी तेज़ चला रहे सब लोग, प्यार से चलो, सेफ्टी अपने हाथ में होती है। मैं गाइस आपको एक चीज़ दिखाने वाला हूँ, आप मुझे ये बताओ, इसमें लोगो होता है, ये लोगो कहाँ गया? किसी ने निकाल लिया क्या? ओह माय गॉड। तो गाइस मैं थोड़ा थक चुका हूँ क्योंकि मैं काफ़ी टाइम बाद आ रहा हूँ। वो पुलिस वाले आ गए, मैं बच गया, पुलिस वाले आ गए थे। मैंने मास्क भी नहीं पहन रखा था, मैं वीडियो बना रहा था, अगर बाई चांस मैं ना देखता तो चालान कट जाता मेरा, इसीलिए मैंने सही टाइम पे, करेक्ट टाइम पे देख लिया उनको, और मैं आगे जाके फिर वीडियो बनानी स्टार्ट करी मैंने अभी। तो गाइस मैं आपको यहाँ की एक खासियत बता रहा था, जब मैं छोटा था, जब मैं मम्मी पापा के साथ आता था यहाँ पर, आगे वाले रूट से आता था मैं, एक नीचे मतलब रोड आती थी, तो यहाँ पर एक चीज़ खासियत है कि इस जंगल में ना ऐसी कौन यहाँ पर लगती है, गैस करो क्या लगती होगी, क्या लगता है यहाँ पर? पुटपुटे नाम सुना है किसी ने? पुटपुटे, उसकी सब्ज़ी बनती है। तो मैं और मेरे भैया भी बहुत आते थे जब मैं छोटा था, पुटपुटे हम लोगों ने बहुत खाए सब्जी में। तो भैया पुटपुटे कैसे होते हैं जो आपने खाए? अच्छे होते हैं पर बहुत धोना पड़ता है उन्हें, बहुत धोना पड़ता है, मतलब साफ़ करना पड़ता है काफ़ी। जब गाइस में ढूंढता था ना पुटपुटे, पत्थर ही आता था सबसे ज़्यादा, मैं उसको भी कह देता था मम्मी ये पुटपुटे पुटपुटे, सबको पहचान होती है, गाँव के लोग हैं। A few moments later. एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पर खाते हुए। भैया कैसा लग रहा? बहुत अच्छा। ओह माय गॉड। चलो फिर हम लोग ये खाने के लिए ले लिया है, इतनी ज़्यादा भूख लग रही थी हमें, तो भैया क्या ही है, डोरिटोस एंड देन ये लेस ले लिया है, हैप्पी फेस टकाटक। इसमें अब घर आ चुका हूँ मैं, आधा व्लॉग आपको दिखा नहीं पाया क्योंकि जब हम लोग कुछ खा रहे थे स्नैक्स तो इसलिए मैं आपको वीडियो नहीं दिखा पाया पूरी, क्योंकि ऊपर ना थोड़ा मतलब पुलिस का चक्कर था, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाया, क्योंकि नीचे चेकिंग भी हो रही थी आते समय, तो इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो क्या करना है, लाइक शेयर एंड थम्स अप, सब्सक्राइब। फिर आपको नेक्स्ट व्लॉग में मिलता हूँ मैं, टेक केयर एंड बी सेफ, बाय।